मुझे नींद आ रही है और ये ऑस्कर खर्राटे मार रहा है, मुझे सोने भी नहीं देता है। ऑस्कर भाई जरा उठो, मुझको क्या हो गया, क्यों उठाए मुझे? तुम्हारी ऐसी की तैसी, तुम्हारे खर्राटे की वजह से मैं सो नहीं पा रहा। मुझको टेंशन मत लो, अब तुम आराम से सो जाओगे। मैंने नाक में रुई लगा दी है, अब तुम्हें कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब सोऊंगा ना आराम से। अरे ये भूकंप कहाँ से आ गया? ऑस्कर भाई जल्दी भागो यहाँ से, वरना हम फंस जाएंगे। ये क्या, ऑस्कर भाई तो वाइब्रेशन मोड में चले गए, इसी की वजह से ये भूकंप आ रहा है। अब मैं कैसे सोऊंगा?